Got it. New cricket eye candy Hardik Pandya has a hot arm candy. Well, जहां लड़कियां हो रही थी हार्दिक पर फिदा, वहीं उनकी गर्लफ्रेंड लीशा शर्मा ने उनकी लव लाइफ के खोल दिए पोल. OMG. Post delete after everybody reads. हार्दिक की गर्लफ्रेंड ने कुछ ऐसा ही किया. क्रिकेट सेंसेशन हार्दिक पांड्या की गर्लफ्रेंड मॉडल लीशा शर्मा के इंस्टाग्राम अकाउंट पर कुछ ऐसा हुआ जिसे देखकर आप भी कहेंगे OMG. लीशा ने पहले किया हार्दिक को टैग और फिर डिलीट. दरअसल हैशटैग साफ साफ इशारा कर रहे थे कि हार्दिक इज टेकन, क्योंकि द हैशटैग्स रेड टेकन, ऑल राइट्स रिजर्व्ड. लीशा हार्दिक को डेटिंग मटेरियल कहती हैं और प्यार से उन्हें बू भी कहती हैं. Oh my God. Well, पहली बात तो मैं ये कहूंगी कि लीशा शर्मा is super hot and she's so cute. But is she smart? Maybe she's extra dumb or over smart. जैसे कि उन्होंने हार्दिक के बारे अपने सोशल मीडिया पर पोस्ट किया, all rights reserved, taken. तो हार्दिक का तो एस्टैब्लिश हो गया ना that he's not available. पूरी फीमेल फॉलोइंग की वाट लगा दी. And then she went and deleted it. Now was this planned? Was this deliberate? I do not know. But लीशा का तो बहुत फायदा हो गया. She's made it to cut it. जब लीशा को हार्दिक के बारे में पूछा गया, लीशा ने कहा कि see entire India wants to date him, so obviously he is dating material. वैसे मैच के टेंस सिचुएशन में भी हार्दिक अक्सर मुस्कुराते हैं to reduce his tension, and that's what got this maiden bowled over. Well, लीशा नया खेल खेल रही हैं where she's getting all this limelight and publicity on social media as Hardik Pandya's girlfriend. लीशा, एक सजेशन दूं, आप अनुष्का से पूछिए कि ऐसी limelight to be a cricketer's girlfriend पब्लिक व्यू में कितनी भारी पड़ सकती है. You don't know what you're playing with yet. इस बार सारे जोक्स अनुष्का पर थे, वो तो विराट ने रोक दिए. नेक्स्ट टाइम कहीं आप ना निशाना बन जाओ. विराट एंड अनुष्का, अगर आप सोच रहे हैं कि इनका स्प्लिट है फाइनल, सो यू माइट हैव टू रीथिंक. दैट्स ग्रेट न्यूज, राइट? OMG. विराट कोहली और अनुष्का शर्मा अब जुदाई सह नहीं सकते. दोनों ने एक दूसरे से दूरी तो बना ली, लेकिन उनके दिल अब भी मजबूर हैं. अगर सोर्सेस की माने तो इंडिया पाकिस्तान मैच के बाद विराट के शानदार बैटिंग परफॉर्मेंस को देखकर अनुष्का से रहा नहीं गया और उन्होंने विराट को फोन पर बधाई दी. Oh my God. खबर तो ये भी उड़ रही है कि अनुष्का का भाई विराट और अनुष्का में पैचअप करवाने की जी तोड़ कोशिश कर रहा है. अगर ग्रेपवाइन की माने तो दोनों का पैचअप होने के चांसेस हैं, क्योंकि किसी बर्डी ने ये तक रिवील किया है कि आज भी विराट कोहली के फोन स्क्रीन पर अनुष्का का फोटो चिपका हुआ है. लेट्स होप विराट एंड अनुष्का कम बैक टुगेदर. I always felt that Virat and Anushka are going to patch up. I do hope they patch up. They've had a very steady and strong relationship. They've been very cozy with each other. मुझे लग रहा है कि जो बाहर का प्रेशर था ना, that's kind of ruining it for them. पर ऐसे जरूर लग रहा है कि विराट और अनुष्का की सेकेंड इनिंग्स जरूर होगी. पैच अप तो लग रहा है बस हुआ के हुआ. And that would be fantastic. Virat and Anushka make a great couple together. Got it.